હેલો વિદ્યાર્થી મિત્રો ઓપન સ્ટડી પોઈન્ટ ઓપન ફોર ઓલ ચેનલમાં આપનું સ્વાગત છે આજે આપણે શીખીશું ધોરણ સાત વિષય હિન્દી નિસ્વાધ્યન પોથી નો પાઠ એક ચિત્ર કે સંગ ના સ્વાધ્યાયના પ્રશ્નોના જવાબની સમજ મેળવશું તો ચાલો શીખીએ પાઠ એક ચિત્ર કે સંગ ના સ્વાધ્યાયના પ્રશ્નોના જવાબની સમાજ प्रश्न क्रम एक चित्र का अवलोकन करके प्रश्न के उत्तर दीजिए अ चित्र आपेलो चित्र जोई प्रश्नों जवाब छे। सवाल एक चित्र में कौन सी क्रियाएँ हो रही है जवाब चित्र में हवा भरने की गुब्बारे उड़ाने की सोने की बैठने की बेचने की चलाने की क्रियाएँ हो रही है सवाल दो हिंदी में लिखिए અહીં આપેલા શબ્દ હિન્દીમાં લખવાના છે ફૂગો गुब्बारा સાયકલ સાયકલ થામ્બલો ખંભા શાકભાજીવાળી કુંજડીન પોપટ તોતા કૂતરો કૂતરા 3 गुब्बारे हवा में क्यों उड़ रहे हैं गुब्बारे हवा में उड़ रहे हैं क्योंकि उनमें गैस भरी हुई है 4 चित्र में कुत्ता मुंह लटका कर क्यों लेट गया है जवाब चित्र में कुत्ता मुंह लटका कर बैठ गया है क्योंकि वह आराम कर रहा है पाँच कूजडीन इतने के सब्जी बेचने वाली कहाँ कहाँ जा सकती है जवाब कुंजडीन अपनी सब्जियाँ बेचने के लिए घर घर और गली गली जा सकती है प्रश्न क्रम एक ब चित्र का अवलोकन करके प्रश्नों के उत्तर दीजिए અહીં ચિત્ર આપેલું છે આ ચિત્ર જોઈને પ્રશ્નોના જવાબ લખવાના છે એક કિરાયા વાલે સાધનો કે નામ કે આગે ખાને મેં ખરા કા નિશાન કીજીએ અહીં નામ આપેલા છે એમાં કિરાયા લગ્નવાળે સાધન આગળ ખરું કરીશું રેલગાડી હવાઈ જહાજ અને રિક્ષા કિરાયા વાલે સાધન હે એટલા માટે તેને આગળના ખાનામાં ખરું કરીશું सवाल बे टायर क्यों फटा टायर पुराना था इसलिए हवा अधिक भर जाने से फट गया टायर फटने का प्रभाव किन किन पर नहीं पड़ा टायर फटने का प्रभाव खंभा रोड मकान वृक्ष आदि पर नहीं पड़ा चार सब्जियों के अलावा बिकने वाली चीजों के नाम लिखिए सब्जियों के अलावा बिकने वाली चीजों के नाम फल गुब्बारे खिलौने इत्यादि पांच ईंधन के बिना चलने वाले यातायात के साधनों के नाम लिखिए ईंधन के बिना चलने वाले यातायात के साधनों के नाम साइकिल उठगाड़ी बेलगाड़ी घोड़ा गाड़ी प्रश्न क्रम बे अ प्रश्न क्रमांक अ में दिए गए चित्र का आठ दस वाक्यों में वर्णन कीजिए साइकिल की दुकान वाला साइकिल के टायर में पंप से हवा भर रहा है एक गुब्बारे वाला गुब्बारे बेचने जा रहा है गुब्बारे हवा में उड़ रहे हैं अह प्रश्न क्रमांक जो चित्र आप आठ दस वाक्य लखवा एक कुछ सब्जी बेचने वाली टोकरी में सब्जियां लेकर उन्हें बेचने जा रही है एक कुत्ता रास्ते में लेटा हुआ है दुकान के डंडे पर तोता बैठा है सड़क पर एक व्यक्ति बाइक पर बैठकर जा रहा है बाइक के पीछे एक रिक्शा जा रही है रिक्शे में एक यात्री बैठा है रिक्शे के पीछे दो करे है सड़क पर एक मोची अपने सामान के साथ बैठा है और शायद ही राह देख रहा है प्रश्न क्रम बे ब प्रश्न क्रमांक एक ब में दिए गए चित्र का आठ दस वाक्यों में वर्णन कीजिए अ प्रश्न क्रम एक बे चित्र आप आठ दस वाक्य लिखवाना चे टायर फटने पर टायर में हवा भरने वाला आदमी गिर पड़ा कुंजडिन के सिर पर से टोकरी गिर गई और सब्जियां जमीन पर बिखर गई डंडे पर बैठा तोता उड़ने लगा बंधे हुए गुब्बारे छुटकर यहाँ वहाँ उड़ने लगे मोची का सामान इधर उधर बिखर गया लेटा हुआ कुत्ता उठकर भागने लगा कुंजड़ीन की सब्जियां नीचे गिर गई है रिक्शा मोटरसाइकिल से टकरा गई है कुत्ता उठकर भाग गया है प्रश्न क्रम त्रेन चित्र का अवलोकन करके आठ दस वाक्यों में वर्णन कीजिए अહીં चित्र આપેલું છે આ ચિત્ર જોઈને 8 10 વાક્ય લખવાના છે એક યહ ચિત્ર એક રોડ અકસ્માત કા હે સાયકલ કે સાથ એક મોટરકાર કા રોડ અકસ્માત હુઆ હે એમ્બ્યુલન્સ વહા પર આ ચુકી હે કાર કી ટકકર લગને સે સાયકલ ગિર ચુકી હે ઓર સાયકલ મે જો વ્યક્તિ હે વહ ઘાયલ હુઆ હે દો વ્યક્તિ રોડ કે કિનારે ખડે હોકર kuch લિખ રહે હે ઘાયલ વ્યક્તિ કો સ્ટ્રેચર મેલા કર એમ્બુલન્સ મેં લે પ્રશ્ન ક્રમ ચાર નિમ્નલિખિત પરિચ્છેદ પઢ કર નીચે દે ગયે પ્રશ્નો કે ઉત્તર દીજીએ અહીં ફકરો આપેલો છે એ ફકરો વાંચીને પ્રશ્નોના જવાબ લખવાના છે સૌપ્રથમ ફકરો જોઈએ વિદ્યાર્થી જીવન હસને હસાને કા સમય હે ખેલ ખેલ મેં પઢાઈ કા અભ્યાસ ઇસી હોતા મેતા માતા પિતા લાડ પ્યાર કરે હૈ परिवार वाले स्नेह की वर्षा से अबोध मन को गुदगुदाते हैं नित्य नए मित्र बनते हैं छेड़छाड़ चलती है नोकझोंक भी होती है कभी कभी लड़ने झगड़ने चुगली करने मारपीट या अन्य मनमुटाव भी अवसर आ जाते हैं परंतु सारा द्वेष समस्त क्रोध सारी कड़वाहट दूसरे पल ही नष्ट हो जाती है आज जिससे लड़े कल उसी के साथ बैठ मीठी मीठी बातें करने का दृश्य दिखाई देता है खाने पीने और मौज उड़ाने का यह मस्ताना मौसम चाहे कितना छोटा क्यों न हो लुभावना और सुहावना होता है प्रश्न चार अपरिच्छेद के आधार पर निम्नलिखित प्रश्नों का सही उत्तर के आगे खाने में सही का निशान कीजिए एक विद्यार्थी जीवन से संबंधित है हंसने हंसाने का समय है खेलने का समय है या घूमने का समय है या नकल करने का समय है साचो जवाब हंसने हंसाने का समय है सवाल बे परिवार वाले स्नेह की वर्षा से अभुत मन को गुदगुदाते हैं वाक्य में रेखांकित शब्द का अर्थ नहीं होता है ना समझ ना दान अनाड़ी नापाक जवाब ना समझ त्रण दृण शब्द का विलोम शब्द ढूंढिए विलोम दृण शब्द नौ विरुद्धार्थी शब्द स्नेह चार विद्यार्थी जीवन में क्या नहीं करना चाहिए मारपीट का बदला लेना दोस्त को माफ कर देना दोस्तों के साथ खुलकर हंसना या मीठी मीठी बातें करना साचो जवाब मारपीट का बदला लेना पाँच मित्र शब्द का पर्यायवाची शब्द नहीं है कौन सा सखा साथी दोस्त या अनुराग तो अनुराग ए समानार्थी शब्द नहीं है आती तेने खरु कर प्रश्न क्रम चार ब परिच्छेद के आधार पर निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए सवाल एक विद्यार्थी जीवन में हमें क्या करना चाहिए जवाब विद्यार्थी जीवन में हमें हंसते रहना चाहिए और खेल खेल में पढ़ाई का अभ्यास करना चाहिए बे परिच्छेद में प्रयुक्त योजक युक्त शब्द ढूंढ कर लिखिए उदाहरण तरीके माता पिता हंसने हंसाने छेड़छाड़ लड़ने झगड़ने खेल खेल में नोकझोंक खाने पीने सवाल तरण परिच्छेद में प्रयुक्त विशेषण शब्द ढूँढ कर लिखिए પ્યાર સ્નેહ અબોધ નય મસ્તાના સારી સમસ્ત સારા અને મીઠી ચાર પરિચ્છેદ કો ઉચિત શીર્ષક દીજીએ વિદ્યાર્થી જીવન પ્રશ્નક્રમ ક્રમ પાંચ અ સહી શબ્દ કે સામે ખાને મેં સહી ઓર ગલત શબ્દ કે સામે ખાને મેં ગલત કે નિશાન કીજીએ અહીં શબ્દો આપેલા છે એમાં સાચા શબ્દની સામેના ખાનામાં ખરું અને ખોટા શબ્દની સામે ખોટું લખવાનું છે તો પહેલું આવશે સાયકિલ રિક્ષા સડક ગુબ્બારા ખંભા તોતા અને ચોપડા એ સાચા છે આથી તેની સાથે ખરું ત્યાર પછીના કુત્તા પેડ કુંજડી મોચી અને લાકડી એ ખોટા છે પ્રશ્ન પાંચ બ વિધાન શુદ્ધ રૂપસે લીખીએ એક સે આ રહે હે આપ સે આ રહે હે બે આપ મેરી ઓર આ જઈએ

अमा यूट्यूब चैनल ओपन स्टडी पॉइंट सब्सक्राइब करो